एक छोटी सी सफेद बिल्ली थी, बहुत मासूम और प्यारी। वो रोज वीडियो बनाती, लोगों को हंसाती, लेकिन एक बात उसे बहुत उदास कर देती थी। लोग उसकी वीडियो तो देखते थे, मगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते थे। बेचारी बिल्ली छोटे छोटे पंजों से अपनी आंखें पोंछते हुए रोने लगती और कहती, म्याऊ, सब्सक्राइब कर दो ना, वरना मैं ऐसे ही रोती रहूंगी। लेकिन जैसे ही किसी ने उस लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब किया, उसकी आंखों में चमक आ गई, चेहरा खिल उठा और वो खुशी से उछल पड़ी। अब वो कहती है, घंटी भी दबा देना ताकि मेरी अगली मस्ती भरी वीडियो सबसे पहले तुम्हें मिले। और ऐसे उस प्यारी सफेद बिल्ली की उदासी खुशी में बदल गई।